हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करते हो सब सही है। अभी हम लोग कह रहे में काम धंधा बिल्कुल डाउन। आज तो काम था ही नहीं, बिल्कुल नहीं था। सिर्फ एक सर्विस किए। एक सर्विस करने के बाद दो से तीन पंचर बने और तीन चार गाड़ी वॉश हुआ और एक दो गाड़ी आ गया था रनिंग का। तो वो काम होने से तो मेरा पास नहीं पुसाएगा दोस्त का। मेरा पास दो दो तीन स्टाफ है। हाँ, में करीब हम लोग तीन चार आदमी काम करते। तो दोस्त हम लोग जो काम करते हैं लिमिट का हिसाब से करते हैं। कभी कभी क्या होता है, तीन गाड़ी से ऊपर नहीं पकड़ते। तीन गाड़ी में हम लोग दिन बर्बाद कर देते हैं। 8 घंटा 10 घंटा 12 घंटा जितना खटते हम लोग गैरेज में उतना तीन गाड़ी में बर्बाद कर देते हैं। काम हुआ था ऐसा बोलता है, ऐसा ही बना दो, रिपेयर कर दो, चलो भाई। तो अभी बहुत आदमी बोलेगा भाई, तो 250 रुपया सर्विस चार्ज, 250 रुपया मतलब 250 रुपया सर्विस चार्ज में क्या एक गाड़ी में क्या 3 4 घंटा टाइम लगेगा? हाँ दोस्त, बाद में जो एक्स्ट्रा टाइम लगेगा 2 घंटा 3 3 घंटा 2.5 3 घंटा में हम लोग को सर्विस हो जाता है, फुल सर्विस। जो गाड़ी में 6 7 घंटा अगर हम लोग मेहनत कर देंगे, वो नाट नहीं खुलता है, कट के लगाओ, उसका दोस्त अलग से हम मेरे को चार्ज देना पड़ता है। अलग से 100 200 रुपये अलग से लेते हैं। सर्विस चार्ज तो 250 आई है। वैसा नहीं है दोस्त, 250 में हमको दिन भर गाड़ी का पीछे हम पड़ा रहेंगे तो नहीं ना होगा। तो उसका अलग से चार्ज 250 में सर्विस चार्ज है। फिर अलग से अगर 2 से 3 घंटा एक्स्ट्रा लगेगा तो फिर 200 200 रुपया एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। तो दोस्त कभी कभी क्या था, 6 घंटा साथ जैसे आज किए थे एक सर्विसिंग। करीब दोस्त बोलने से आप लोग मानेगा ना, 6 घंटा टाइम लगा, 6 घंटा। गाड़ी भी ऐसा था। सब होने के बाद बोलता है थोड़ा सा आवाज आता है सिंह से। हम लोग वो थोड़ा सा आवाज में कुछ नहीं होगा, बोले ये भी बंद कर दो, टाइमिंग चेंज बदलने से हो सकता है शायद 70%। बोले ठीक है बदल दो। गाड़ी था, कौन सा गाड़ी आप लोग कैसे बोलेगा, हम बताएंगे तब ना। वो गाड़ी का वीडियो नहीं था दोस्त, वो गाड़ी था सुपर स्प्लेंडर। तो सुपर का जल्दी टाइमिंग चेन खराब नहीं होता है दोस्त, बहुत कम 50,000 किलोमीटर चलता है। कोई कोई गाड़ी तो 70,000 चलता है, वही टाइमिंग चेन चलता है। खुलने के बाद देखते हैं टाइमिंग चेन लूज हो गया, उस टाइम हम लोग बदलते हैं। तो टाइमिंग चेन जैसे लगा दिए भाई, साउंड जो हुआ और ऐसे ही दोस्तों, सुपर या ग्लैमर का साउंड बहुत अच्छा होता है। मतलब टाइमिंग चेन में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। जैसे स्टार्ट होते हैं सौ आवाज आ रहा है। तो फिर भी बदल दे, थोड़ा सा डाउट हुआ तो बदल दे। गाड़ी ज़्यादा चला नहीं, 30,000 या 37,000 चला है। तो टाइमिंग चेन बदलने का बाद गाड़ी का साउंड बदल गया यार, सू करने लग गया। अब जैसे टूलिंग वूलिंग मिला था, जिनका गाड़ी है उन्होंने भी बहुत खुश हुआ, बोले वाह, ऐसा तो हम कभी सोचे भी नहीं इतना साउंड अच्छा होगा। अरे दोस्त, हम भी नहीं सोचे कि इतना अच्छा साउंड होगा। और टाइमिंग चेन उतना खराब नहीं होता है सुपर ग्लैमर का, बहुत कम, मतलब ना बराबर 80% खराब होता ही नहीं। खराब होता है दोस्त, एक हो गया 125 सीसी का डिस्को बार, उसमें थोड़ा आवाज आता है टाइमिंग चेन या हेड का टिक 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 आवाज आने लगता है। मतलब 60%। 125 वो जो 100 सीसी का डिस्को है उसमें नहीं है। और स्प्लेंडर हो गया, उस सब में आवाज होता है। पहले वाला टाइमिंग चेन सही था, बीच में तो इतना खराब घटिया काट दिया था टाइमिंग चेन हीरो कंपनी स्प्लेंडर डीलक्स पेशन वो सब का। अभी दोस्त फिर भी लाइन में आ गया, अभी उतना खराब भी नहीं है, अभी चलने का लायक है। और दोस्त एक गाड़ी में कुछ दिन पहले हम लोग लगे थे कि सीडी डिलक्स या सीडी डॉन में, तो उसका भी साउंड एकदम सू हो गया। तो अभी का टाइमिंग चलाने से कम 1 2 साल चलता है, करीब 2 3 साल, हाँ 2 से 3 साल शायद। 2 से 3 साल पहले जरा मेरा अपना एक स्प्लेंडर है, 6 महीना 4 महीना में टाइमिंग चेन आवाज आने लगता है। तब फिर क्या, पूरा टाइमिंग किट लगा दी, ठीक है ना। अभी फिलहाल कितना दिन, साल भर से ऊपर हो गया, 1.5 2 साल हो गया, अभी अभी भी बिल्कुल सही है। तो थोड़ा बहुत कभी कभी करता है, जैसा सुबह स्टार्ट है ना, इंजन ऑयल नहीं होता है, थोड़ा सा टिक टिक करता है, तो इंजन ऑयल उठने के बाद फिर लाइन में आ जाता है। तो अभी तो फिलहाल से कुछ दिन पहले पिस्टन लगाए, 6 7 महीना या हाँ 6 महीना 7 महीना पहले, करीब 1 साल, 1 साल नहीं हुआ, 1 साल से कम हुआ, सिर्फ पिस्टन लगाए। भाल्व ग्रेंटिंग किया हुआ था पहले का, तो सिर्फ पिस्टन लगे, रिंग डाले थे। रिंग डालने के बाद 8 महीना या 10 महीना चला और हेड नहीं खुला। हम जाने जिन्होंने भाल्व पे वाल से 2 3 साल में कुछ नहीं होगा जल्दी, सिर्फ बोरिंग किया पिस्टन डाल दी। शायद अगर वीडियो नज़दीक में आ जाएगा तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे दोस्त, वीडियो जरूर देखें। पिस्टन लगाए थे। अभी भी चांस है, जैसा 900 वाला हम वीडोल मोबाइल डालते हैं, बहुत पुराना गाड़ी है, वीडोल का इंजन ऑयल डालते हैं दोस्त। हाँ,
जैसे 900 में डालते हैं, कभी 800 निकलता है, कभी 700 निकलता है, 800 700 1 200 कम होता है, 2000 2500 चलता है, कभी 1500 में बदल देते हैं। जैसा मेरे को डाउट हो गया जो इंजन में सारा सारा पार्ट्स का थोड़ा प्रॉब्लम लग रहा है, आवाज़ चेंज हो गया, कैसा ऐसा मतलब पता चलता है, चलाने में मज़ा नहीं आता है। उस टाइम चेक करते चेन ऑन बिल्कुल सही था, अब हम इंजन ऑयल चेंज कर देते, थोड़ा सा डाउट होता है, इंजन ऑयल चेंज करते हैं। जैसा क्लास केबिल, स्केलेटर केबिल मतलब पिकअप का केबिल, उसमें अगर जाम उम रहता है तो इंजन ऑयल पिला देते हैं, अगर नहीं तो नया डाल देते सीधा। तो फिर क्या होता है, जैसे ही करते गाड़ी एकदम फ्री हो जाता है भाई, चलाने में मज़ा भी आता है। अभी तो नहीं लाए दोस्त, अभी नहीं लाए, अभी रात भी काफ़ी हो गया, ये आज लाए। इधर देखा बाहर में KTM ड्यूक 250cc वो लाए। जैसे 2 बजे हम घर गए थे, उसमें गंदा लग गया था थोड़ा सा, इसलिए सफाई करने के लिए लाए थे। तो बिल्कुल सही है। और काम नहीं रहने का कारण आज दुकान भी साफ किए, करीब 3 से 4 घंटा हम लोग दुकान में मेहनत किए दोस्त। देखे कोई भी अगर अचानक कोई नया बंदा आएगा ना, तो क्या सोचेगा शायद ये मिथुन भाई का दुकान 1 2 महीना हुआ देने के लिए, हर पार्ट जो साफ सुथरा कर दे एकदम बिल्कुल टन। काम नहीं था ना, क्या करेंगे, एक गाड़ी काम किए, 6 घंटा मेहनत किए। तो अभी बहुत आदमी बोलेगा भाई 6 घंटा मेहनत किया आप कितना पैसा लिए। हाँ वो भी बात सही है, वो भी हम शेयर करते, कोई दिक्कत नहीं। 250 रुपया सर्विस चार्ज और 150 रुपया एक्स्ट्रा ले उनसे, टाइमिंग चेंज जो बदले, थोड़ा बहुत काम किए थे। बोला मिथुन भाई 250 और 150 कितना हो गया, 300 400 रुपया चार्ज। हमने भाई खाटे भाई 6 घंटा। उन्होंने फिर घड़ी भी देखा, बोले 6 घंटा नहीं हुआ दोस्त, 5 घंटा 45 मिनट या 44 मिनट ऐसे हुआ था, मतलब 6 घंटा मान चले। तो उन्होंने मेरे को पैसा 400 रुपया मजदूरी दिया, और चला इतना खुश हुआ उन्होंने। ये गाड़ी था डालकुला का, यहाँ से 17 किलोमीटर दूर, मेरा गैरेज से 17 किलोमीटर दूर, पूर्णिया मोड़ से थोड़ा पूर्व जाना पड़ता है, और उधर जाना पड़ता है पूर्णिया बिहार, ठीक है ना। तो डालकुला सेट का गाड़ी था। तो उन्होंने बोला तो मेरा घर में एक और भी गाड़ी है CD डिलक्स, उसको भी लाएंगे, उसको भी ऐसा ही सेम बना देना। तो ठीक है लाइएगा, मगर टाइम देना पड़ेगा। बोले नहीं, सुबह हम 8 बजे छोड़ देंगे, आप वही 12 1 बजे तक हमको दे दीजिए। हमने ठीक है कोई बात नहीं। जैसा मेरा आदमी खुल जाता है, कभी कभी क्या 7 बजे खुल जाता है दुकान, कभी 8 बजे, कभी 9 बजे, मतलब कोई टाइम फिक्स नहीं है दोस्त, जो सच बात, टाइम मेरा फिक्स नहीं है, मेरा आदमी खुल जाता है। कभी कभी तो हम तो 6 बजे आ जाते हैं, जैसा नींद कम होता है ना, कभी कभी कम होता है नींद, तो भोर 5 6 बजे उठ जाता, तो साथे साथ हाथ मुंह धो के थोड़ा बहुत नाश्ता करते तो करते, नहीं तो सीधा गाड़ी निकालते बाहर, स्टार्ट करते और चलाते दुकान। 6 साढ़े 6 बजे भी कभी कभी खुल देते हैं, मतलब। और जो है दोस्तों 80% 9 बजे खुल खुल जाता है, 80% 9 बजे। और जो है 20 40 जैसे 20% या 30%, मतलब 20 30% 8 बजे खुल जाता है, नहीं तो मान चले जो 90% ही मान चले 9 बजे। मैं धीरे धीरे 9 बजे से पार नहीं होगा, धीरे धीरे नज़दीक आ जाएगा, 8 बजे तक आ जाएगा लाइन में। तो मेरे को थोड़ा बहुत काम भी होता है, वो थोड़ा बहुत वीडियो देखते, कौन सा वीडियो है मोबाइल में, वो थोड़ा बहुत घटना पड़ता है, कौन सा अभी अपलोड में बैठेंगे वो सोचना पड़ता है। एक आदमी तो कमेंट करता भैया आप तो एनी टाइम टेंशन में थे, आप नींद का, आपका नींद कैसा होता है, कई घंटा नींद आते हैं। हमें 6 घंटा मान चलो, 6 घंटा, कम से कम 6 घंटा, नहीं तो 8 घंटा, हार्डली 8 घंटा, नहीं तो 80% दोस्त 6 घंटा में मेरे को काफ़ी हो जाता है, 6 घंटा। कई दोस्त दिन भर में मेहनत करते हैं, मेहनत करने के बाद जो शरीर में जो है ना थोड़ा थकान महसूस हो रहा है, तो रात में नींद भी बहुत अच्छा होता है। जैसे आज काम नहीं, आज जल्दी नींद नहीं आएगा, पक्का नींद नहीं आएगा। अभी अभी मेरा एक दोस्त फ़ोन किया, बोले मिथुन भाई आओ मेरा गैरेज में थोड़ा सा काम है। हम उनको बोले मैं दुकान साफ कर रहा, 1 घंटा टाइम लगेगा, अभी 1.5 घंटा हो गया। अभी जाएंगे, फ़ोन नहीं किया, अभी जाएंगे देखेंगे दुकान अगर खुला है, उनका पास एक गाड़ी खुला हुआ है डिस्कवर 125, हाँ 125, मतलब 125 का डिस्कवर खुला हुआ है। तो थोड़ा बहुत हेल्प करना पड़ेगा, मेरा डाउट हो गया। तो गाड़ी का जो हेल्प करेंगे उसका वीडियो हम नहीं बनेंगे, वैसा वो सब घटिया काम हम नहीं करेंगे दोस्तों। जाएंगे वीडियो देखो हम ये करते, वो हमको पसंद नहीं है भाई, वो हमको बिल्कुल पसंद नहीं है, वो हम वीडियो नहीं बना पाएंगे। मेरा दोस्त को लेके और जो गाड़ी का काम करेंगे, तो उसका कम्युनिटी में एक पोस्ट डाल देंगे, मेरा दोस्त का गैरेज में हेल्प किए, हेल्प किए, वैसा भी नहीं लिखेंगे,
टाइटल में वो खराब, मेरे को खराब लगता है। माई दोस्त का गैरेज ऐसे हम कम्युनिटी में पोस्ट डाल देंगे, ठीक। दोस्त ऐसा नहीं मेरा दोस्त का बस है हम काम करते, हेल्प करना है, वो गलत बात ये हमसे नहीं होगा दोस्त। ऐसा काम नहीं, ऐसा हम नहीं बोल पाएंगे, ऐसा बनाएंगे नहीं हम। तो कम्युनिटी में एक पोस्ट डाल देंगे दोस्त। वीडियो भी बहुत बड़ा हो गया, आप लोग का साथ हम जैसे बात करते ना, मेरे को बहुत अच्छा लगता है यार। कैसे मेरा टाइम काट जाता है मुझे मालूम भी नहीं होता, 10 मिनट पार हो गया यार। तो दोस्त चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, और दोस्तों के पास वीडियो जरूर शेयर करें। कई चैनल में दोस्त बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, बाइक का रिलेटेड बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, अवेलेबल वीडियो है, चाहे प्रॉब्लम छोटा हो चाहे बड़ा हो, बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा दोस्त। तो दोस्तों रात भी काफी होगा, तो फटाफट जाते मेरा दोस्त का साथ थोड़ा मुलाकात करते, फिर हमको घर जाते थे करीब, अभी टाइम हो गया दोस्त 8:30 हो गया, करीब 10 बज जाएगा शायद। तो जैसा ही करेंगे, तो आज जितना बजे हम निकलेंगे दोस्त का घर से उसी टाइम हम कम्युनिटी में पोस्ट डाल देंगे दोस्त, ठीक है ना। तो दोस्तों बहुत सारा बात कर ले, जैसा हम आपसे आप लोग का साथ बात करना शुरू करते हैं तो वीडियो रखने का मूड नहीं होता है, सच बात। एक दोस्त तो बार बार मुझे कहते हैं आपसे बात करते हो तो अच्छा लगता है, कैसे बात करते हो, बोले कमेंट में। हम कमेंट में देखो भाई, काम नहीं रहता तो हम कमेंट का रिप्लाई कर देते, नहीं तो हम नहीं पाते, काम है ना, काम देखना पड़ता है। जैसा वीडियो बनाते ना तो जो सच बात है, कोई काम अगर 1 घंटा का है, जैसा वीडियो का चक्कर में जब जाते ना, 1 घंटा काम 2 घंटा 3 घंटा लग जाता है भाई, काम का कि बहुत नुकसान होता है यार। सच बात हम दिल से बोल रहे हैं, 10 मिनट का काम 1 घंटा आधा घंटा लग जाता है वीडियो का चक्कर में। तो दोस्त बहुत बात कर ले आप लोग से, आप लोग से बात करके मुझे बहुत आनंद मिलता है, बहुत खुशी लगता है। तो दोस्त फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल द बेस्ट।